क्या आप जानते हैं भारत के कौन से स्टेट में सबसे ज्यादा और सबसे कम रेलवे स्टेशन हैं? लिस्ट में सबसे पहले आता है उत्तर प्रदेश, जहां 1173 रेलवे स्टेशन हैं और ये भारत का हाईएस्ट नंबर है। दूसरे नंबर पे है बिहार 768 स्टेशन, तीसरे पे वेस्ट बंगाल 765 स्टेशन और चौथे पे महाराष्ट्र 689 स्टेशन। राजस्थान में 621 स्टेशन, मध्य प्रदेश में 550 और गुजरात में 509 स्टेशन हैं। सबसे कम सिक्किम में 0 स्टेशन है, मेघालय में सिर्फ 1, मिजोरम में 1 और अरुणाचल प्रदेश में 2 स्टेशन हैं। चैनल को फॉलो करो और कमेंट में बताओ आपके सिटी में रेलवे स्टेशन को सेंट्रल या जंक्शन क्या बोलते हैं।